एवरीवन, कैमरामैन मम्मा के साथ में मैं यशस्विनी खत्री आप सबका स्वागत करती हूँ विनी न्यूज़ में। आज पूरा विश्व महामारी कोविड-19 की वजह से त्रस्त है, परेशान है और इस विपत्ति के समय में हमें लॉकडाउन का सहारा लेना पड़ रहा है। क्या कभी आपने ये सोचा कि लॉकडाउन की वजह से इन छोटे छोटे प्यारे प्यारे पक्षियों पर क्या प्रभाव पड़ रहा होगा? ये पक्षी खुले पूरे आकाश में उड़ रहे हैं, इनको मंजे से उलझने का कोई डर नहीं, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से पतंगे उड़ाने भी बैन हो गई है और सड़क पर बिंदास चल रहे हैं, क्योंकि ट्रैफिक का भी इन्हें कोई डर नहीं है और कुछ जगह कर्फ्यू भी लगा हुआ है। ये पक्षी लॉकडाउन का बड़ा आनंद उठा रहे हैं, तो इसका पता करने के लिए चलते हैं स्टूडियो की तरफ। तो आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं सबके परिचित और बहुत ही खास मेहमान मिस्टर बर्ड से। तो आइए उनके लॉकडाउन का अनुभव पूछते हैं। मिस्टर बर्ड, आपको लॉकडाउन कैसा लग रहा है? तो ये कह रहे हैं आई लव इट। तो मिस्टर बर्ड, आप हमारे दर्शकों को कोई संदेश देना चाहती हैं? तो मिस्टर बर्ड का आप सभी को संदेश है, पर्यावरण से प्यार करो, प्रदूषण को कम करो, जियो और जीने दो। मिस्टर बर्ड, आप यहाँ आए और आपने बहुत अच्छा संदेश दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओरी चिड़ैया नन्ही सी चिड़िया अंगना में फिर आ जा रे। इन बेजुबान पक्षियों के संदेश को समझने का प्रयास करें, थैलियों का कम से कम उपयोग करें, साफ सफाई बनाए रखें, घर पर रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।